जय श्री माता जी। नमस्कार, मैं नीति खरे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जैसे कि गर्मी का सीजन चल रहा है, गर्मी में ठंडे ठंडे स्थान पर रहना और ठंडा ठंडा खाना बहुत अच्छा लगता है। ऐसी ही एक डिश लेकर आए हैं आपके लिए, पुडिंग। पुडिंग बनाना बहुत आसान है, इसको हर कोई बना सकता है। देखिए 2 मिनट की तैयारी लगती है और फटाफट तैयार हो जाती है। तो चलिए हम और आप मिलकर पुडिंग बनाते हैं। पुडिंग बनाने के लिए हमको क्या क्या सामान लेना है, क्या क्या सामग्री लगना है, उसके लिए हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम कस्टर्ड बनाएंगे। कस्टर्ड बनाने के लिए हमने आधा लीटर दूध लिया है, जिसमें 2 चम्मच हमने कस्टर्ड पाउडर डाला है और 2 चम्मच शक्कर डाली है। इसको देखिए पतला बनाया है, इस तरह का प्लेन कस्टर्ड है। इसको हमने ठंडा होने रख दिया है। तो हमने 6 ब्रेड को लेकर के मिक्सी के जार में डालकर पीस लिया है। देखिए बिल्कुल महीन कर लिया है इसको। इसके बाद हम लेंगे बिस्किट का पाउडर है, इसको भी हमने पीस लिया है। बिस्किट आप अपनी इच्छा अनुसार यूज़ कर सकते हैं, जो पसंद हो आपको वो बिस्कुट ले सकते हैं। हमने यहाँ कोको वाला क्रीम वाला यूज़ किया है। हमने इसमें काजू पाउडर लिया है, नारियल का पाउडर लिया है और चिरौंजी दाना लिए हुए हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने वैनिला एसेंस लिया हुआ है, कलर लिया हुआ है ग्रीन, येलो कलर लिया हुआ है और जेली पाउडर लिया हुआ है। तो अब सबसे पहले हम जेली बनाते हैं। पहले हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। इसमें 1-1 चम्मच जेली पाउडर डाल देंगे। 2 बूंद येलो कलर डाल देंगे। दूसरे पानी में ग्रीन कलर। मिला देंगे। अब हम इसको 5 मिनट के लिए जमने रख देंगे। इसको ज़्यादा नहीं जमाना है, जैसे ही ठंडा होगा और हल्का सा जमने लग जाता है तो हम इसको यूज़ कर लेंगे। देखिए जेली हमारी जम गई है, देखिए हल्का सा इसी तरह का रखना है हमको। अब हम पुडिंग की तैयारी करते हैं। अच्छा, जेली तैयार हो गई है और ये गुलाब कतरी, इसको हम लास्ट में डेकोरेशन करेंगे इससे। अब हम पुडिंग बनाते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें थोड़ी सी गुलाब कतरी डाल रहे हैं, इसमें चिरौंजी डाल देंगे। आप यहाँ जिस प्रकार के मेवे यूज़ करना चाहें कर लीजिए। काजू डालेंगे, देखिए काजू डाल दिया है। अब हम इस पर पाउडर डालेंगे ब्रेड का, इस तरीके से। हमको लेयर बिछाना है इस पे। देख लीजिए। अब हम इस पर कस्टर्ड डाल देंगे। कस्टर्ड के ऊपर बिस्किट का पाउडर डाल देंगे। इसके ऊपर चिरौंजी डाल देंगे। आप यहाँ पर यदि फल यूज़ करना चाहें तो फल भी डाल सकते हैं। काजू डालेंगे, फिर कस्टर्ड डालेंगे। ब्रेड का पाउडर डाल देंगे फिर से। लेयर डाल दी है, देखिए एक सा हो गया है। अब हम इसके ऊपर एक बार फिर से डाल देंगे कस्टर्ड।
लास्ट में हम क्या करेंगे, जेली डाल देंगे। ऐसे फैला देंगे थोड़ी थोड़ी जेली। बीच में हल्की सी येलो कर देंगे। हाँ, ग्रीन के बाद हम येलो कलर की जेली डाल देंगे, फिर ग्रीन कर देंगे। ऊपर से हम इसमें गुलाब कतरी डाल देंगे। लास्ट में हम हल्का सा एसेंस का छिड़काव कर देंगे, वनीला एसेंस है ये। इसकी लेयर 2 इंच से ज़्यादा ऊंची नहीं करना है। 2 इंच हमने इसकी लेयर कर दी है। अब हम इसको फ्रीजर में रख देते हैं। 15 मिनट हमने इसको फ्रिज में रखा है। इसके बाद हम इसमें हल्का हल्का नारियल डाल देंगे। ये नारियल का बूरा ऊपर से गार्निश कर देंगे। देखिए, अब हम इसको जमने के लिए फिर से रखेंगे। पुडिंग बनकर तैयार हो गई है। इसको हमने फुल कूलिंग पर 5 घंटे के लिए रखा था। देखिए, अच्छे तरीके से जम गई है। अब हम इसके पीस कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पर जब हमने फ्रिज से निकाला है, इसको 10 मिनट कम से कम बाहर रखना है, फिर इसको काटना है तो ये आसानी से कट जाती है। अच्छा, पुडिंग बनकर खाने के लिए तैयार है। देखिए, ये खाने में बड़ी टेस्टी बनती है। हमारी रेसिपी को आप ट्राई कीजिएगा। आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नमस्कार।